Welcome to Campus Prom. Today we are going to Guru Nanak Dev Engineering College, one of the prestigious, oldest and minority institution of Northern India. Was established under the aegis of Nankana Sahib Education Trust in 1956. NSET was founded in memory of the most sacred temple of Nankana Sahib, birthplace of Sri Guru Nanak Dev Ji. Shromni Gurdwara Prabandhak Committee, Amritsar, a premier organization of Universal Brotherhood, which is the main force behind the mission of removal of economic backwardness through technology. And NSET, with the same mission, established a polytechnic in 1953 and Guru Nanak Dev Engineering College in 1956. This institution is accredited with A grade by NAC. This college is a gift for children. Duro vidyarthi itthe aake padhde han te apna future banaunde. Itthe bachchan nu padhai de naal naal cultural activities de naal vi joda janda hai. Itthe bachchan layi ajj de time di har tarike di modern facility maujood hai. कॉलेज विखे वख-वख तरीके के डिपार्टमेंट्स ने अपलाइड साइंस, सिविल इंजीनियरिंग, इलैक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, मैकेनिकल एंड प्रोडक्शन इंजीनियरिंग, इलैक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग, कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, कंप्यूटर एप्लीकेशन. इतने कंप्यूटर सेंटर, CML, लाइब्रेरी, स्पोर्ट्स, वर्कशॉप्स, NCC, NSS, कल्चरल कमेटी और होर वख-वख तरीके की फैसिलिटीज मौजूद है. इतों का स्टाफ बहुत ही मेहनती के तजुर्बेकार है. इतों के प्रिंसीपल डॉक्टर सहजपाल सिंह जी अंथक मेहनती इंसान ने और हमेशा ही स्टाफ को अपना पूरा सहयोग देंगे. 1968 बैच के एलुमनाई वालों 2018 गोल्डन जुबली मनाई गई और उन्होंने वालों रल मिल के कॉलेज विखे मॉडर्न लैबोरेटरीज बनाने की शुरुआत की गई और बीते दिन ही इन्होंने लैबोरेटरीज की इनॉग्रेशन हुई और 1968 बैच के एलुमनाई इस मौके विशेष तौर पर पुजे. साई टीम ने उन्होंने भी गलबात की, जिन्होंने इस कॉलेज का बहुत बहुत धन्यवाद किया. उन्होंने कहा कि अज जिस मुकाम पर भी ने सब कॉलेज करके ने. आओ लैके चलते हैं तुहानू गुरु नानक देव इंजीनियरिंग कॉलेज लुधियाना. देखते हैं कि असं GNE कॉलेज के ऑटोमेशन लैब के खड़े हैं और सर दे नाल गल कर रहे हैं. सर की कहना चाहोगे कि इतनी बड़ी कॉस्ट लगा के और इतने बड़े जोड़े प्रोजेक्ट्स है GNE के मौजूद ने, की कहना चाहोगे? इस तरह वा कि एज पर इंडस्ट्रियल नीड वी आर फोकसिंग फॉर द इंट्रैक्शन विद द इंडस्ट्री students with the installation of these projects, these machines, you can see that this is modular manufacturing system. In this system, modular manufacturing systems, as items are processed in the industries, so you can see the how the items are sorted out, how the items are identified, how the items move to their respective bins. So this is one of the demonstration of the industrial system. Secondly, we are also having this PLC based systems. Automatic systems are there where we can see that the items are moved with the actuators. You can see the movement of actuators. So this systems, we can design these systems. Asi nu design vi kar sakde ha bacche as per industrial needs. This is the major draw, the major advantage of our institute, that we are establishing center of excellence in our engineering college, which will be helpful for the local industries outside outside local. That means the whole Punjab industries, so they can, those industrial persons, they can be trained here. So we have initiated the process of establishing center of excellence. Thank you. विद्या का दानी एक कॉलेज जिहड़ा अज तक सैकड़ों की गिनती दे विच विद्यार्थियों नूं एक नवी जिंदगी दे चुकिया और यह बूटा उस टाइम पर लग्या जदों इस एरिए नूं लोड़ सी इन्हां टैक्नीकल कोर्सिस की इंजीनियरिंग की. उस समय तो यह जिहड़ा हैगा कॉलेज स्टार्ट होया और अज एक आस्था का केंद्र. लोगों नूं यह लगता कि जिहड़ा GNE दे विच बच्चा चला गया वह अपनी जिंदगी बना के आऊगा, की कहना चाहोगे? हाँ जी, 1956 दे विच इह कॉलेज शुरू होया. ਇੱਥੇ ਅਸਲ 'ਚ ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਮਿਸ਼ਨ ਨਾਲ ਕਾਲਜ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਇਹ. ਇਸ ਕਰਕੇ ਪਿਛਲੇ 65 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਕਾਲਜ ਨੇ ਇੱਕ ਬ੍ਰਾਂਡ ਬਣਾਇਆ. ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਪੜ੍ਹੇ ਹੋਏ ਸਟੂਡੈਂਟ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਾਰੀਆਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਚੰਗੀਆਂ ਚੰਗੀਆਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਧੀਆ ਪੋਜੀਸ਼ਨਾਂ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ. ਉਹਨਾਂ ਕਰਕੇ ਇਸ ਕਾਲਜ ਦਾ ਨਾਮ ਅੱਜ
मतलब ग्लोबल लैवल ते असी कह सकते हैं कि इहदा एक नाम है इस कॉलेज का गुरु नानक देव इंजीनियरिंग कॉलेज का, क्योंकि एक मिशन नाल शुरू होया सी इह टैक्निकल एजुकेशन नू यूज़ करके जिहड़े आम लोग ने अंडर प्रिविलेज्ड लोग ने उन्हां नू अपलिफ्ट करन वास्ते इह कॉलेज शुरू होया सी। ते मैं समझदा वी अज दे टाइम च इह अपने मिशन च पूरा कामयाब कॉलेज है। सर ये कॉलेज जी ने पिछे मुड़ के नहीं देखिया, स्टार्टिंग की नवें नवें कोर्स नवें नवें टेस्ट लोगों का नवं वर्ल्ड लैवल दी चीज़ा सगिया वर्ल्ड लैवल दी लैब्स देख के इंफ्रास्ट्रक्चर नू इन्ना ज़्यादा स्ट्रोंग बनाया इस कॉलेज ने। कदे भी कमर्शलाइजेशन नहीं अपने माइंड सोची, बल्कि जोड़ा पैसा सी हत्थी लाया ग्रीनरी की गल कर लिए तो ऐसी ग्रीनरी जो कि तुहानू अंदर आन सार एक प्रीमिसिस दे विच कोरोना के दौरान जिदा लोगों को पता लगे कि ऑक्सीजन की वैल्यू है वह पता लगता। हाँ जी, ये जिहड़ा कैंपस है साडा 88 एकड़स का कैंपस है, तो सिटी च मैं कह सकता सब तो ग्रीन एरिया है। तो लैब इंफ्रास्ट्रक्चर जां स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर जां स्टूडेंट दियां होर एक्टिविटीज़ का जिहड़ा इत्थे सारा सिस्टम है वह बेस्ट है। तो इस करके इत्थों दे जिहड़े स्टूडेंट ने वह पढ़ाई दे नाल टैक्निकल एजुकेशन दे नाल एक चंगा ह्यूमन बीइंग बनन का मौका उन्हां नूं मिलता है इत्थे, क्योंकि इत्थे हर पासे स्टूडेंट का विकास हो रहा। सो पिछले 65 सालों के जिहड़ा भी स्टूडेंट इत्थों पढ़ के गया वो एक डिफरेंट तरीके दे नाल सेवा कर रहा है सोसाइटी की इंडस्ट्री की जिथे भी हो गया। सो मैं समझदा भी इस कॉलेज की एक सब तो बड़ी कंट्रीब्यूशन है सोसाइटी वास्ते कि इन्हां ने इस कॉलेज ने इत्थों के स्टूडेंट्स नू एक ग्लोबल लैवल ते मतलब खड़ा की। सर मीडिया बैंक की गल कर लिए FM रेडियो की गल कर लिए हर चीज़ दे विच कॉलेज ने कदे भी जिहड़ी नई टेक्नीक नवें जो कि अजकल मीडिया का युग है बच्चे जिहड़े है मीडिया के नाल परिपक्व हो रहे हैं उन्हां कोल अलग तो तुसी मीडिया डिपार्टमेंट है अलग तो स्टूडियो हर चीज़ मतलब कॉलेज ने जो जो वर्ल्ड लैवल दे उत्ते चीज़ा आ रही ने उन्हां चीज़ों नू पहला इंस्टॉल किया। और तुसी अपनी टेन्योर दे विच 2017 तो तुसी सेवा शुरू की, बहुत औखा समा करोना का पीरियड भी जिहड़े लंघे उहदे विच भी इस कॉलेज ने ना तो इंपलाइज नू कोई परेशानी आ दित्ती ना बच्चों नू क्योंकि ऑनलाइन स्टडी इन्हां दे लई कोई नवी चीज़ नहीं। इस तरह जी करोना के दौरान भी साडी जिवें जे प्लेसमेंट की असी गल करिए साडी प्लेसमेंट नू कोई नुकसान बहुता नहीं होया। इस साल रीसेंट ईयर दे विच तां साडी प्लेसमेंट होर भी चंगी हुई है। सो अज दी रेट च 600 तो भी वध स्टूडेंट साडे प्लेस हो चुके ने। तो कंपनियां जिवें Amazon है जां Samsung है जां जिन्नियां चंगियां कंपनियां ने SML हैगी है Mahindra & Mahindra है इस तरह दी कंपनियां साढ़े कोल इस वारी ज़्यादा आईया ने। तो करोना के दौरान भी साडा प्लेसमेंट रिकॉर्ड मतलब एट पार ही रहा बट हुण होर बैटर हो गया। सो इहदा कारण यही है कि इत्थे स्टेट ऑफ द आर्ट जिहड़ी फैसिलिटी हैगी स्टूडेंट नूं लैब्स होण चाहे वो दूसरियां फैसिलिटीज़ होण वो मिलदियां ने। हुण रीसेंटली अज ही साढ़े 1968 दे लुमनाई ने सानू 3 लैब्स वास्ते मतलब सपोर्ट किया सी 45 लाख तो वध अमाउंट दे नाल ये लैब्स नूं असीं अपग्रेड किया। सो उहदी अज इनॉगुरेशन हुई है। सो इस तरीके टाइम टू टाइम कॉलेज तो भी ते होर एजेंसीज़ तो भी सानू सपोर्ट मिलती रहती है तो असी लैबां नू अपनियां नू अपग्रेड करते रहने। सो यही कारण है कि इत्थों के स्टूडेंट जिहड़े ने वह चंगा परफॉर्म कर पाते हैं वधिया एक वो जॉब लैण के काबिल होंगे ने। दूसरा यह है भी पिछे असी 3 बैचेस की एक कन्वोकेशन की 2020, 2021 ते 2019 वाले तो चलो प्लेस होने ही ने टाइम नाल। असी देखे कि 20 ते 21 जिहड़े पास आउट बच्चे है आलमोस्ट सारे वो प्लेस हो चुके ने। सो जिहड़ा बच्चा प्लेसमेंट कैंपस लैनी चाहुंदा है वह भी लै लैंदा, जिहड़ा नहीं लैनी चाहुंदा मतलब डिग्री तो बाद कोई उन्हें कम करना उहदे च भी वह 6 महीने तो लैके 1 साल दे विच अपने वह मतलब कामयाब हो जाता है वह चाहे वह जॉब है चाहे अपना बिजनेस है चाहे उन्हें हायर स्टडी करनी है। सो ये असी डाटा इस बारी कन्वोकेशन के दौरान स्टूडेंट्स तो इकट्ठा किया सी कि वह 2020-2021 डिग्री करके मतलब अज की डेट च की कर रहे हैं। सर प्लस टू तो बाद बच्चों का जिहड़ा रुझान हैगा थोड़ा जिहा फॉरन वाला और अगर वो ऐसे टेक्निकल कोर्सों के ऐसा डिग्रियां लैके जान की कहना चाहोगे चाहे उन्होंने बाहर जाना
ਪਰ ਅਗਰ ਉਹ ਟ੍ਰੇਨਡ ਹੋ ਕੇ ਜਾਣ, ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਇੱਕ ਵਾਈਟ ਕਾਲਰ ਜੋਬ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਇੱਕ ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ ਦੀ ਡਿਗਰੀ ਵਾਲਾ ਬੱਚਾ ਜਾਂ ਇੱਕ ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇੰਡੀਆ ਦੀਆਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਜਿੱਦਾਂ ਆ ਕੇ ਕਾਲਜ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਜਾਂਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ, ਜੋਬ ਪਲੇਸਮੈਂਟ ਦੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਬਾਕੀ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਬ੍ਰੇਨ ਡਿਵੈਲਪ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਸਾਲ ਹੈਗੇ ਆ, ਜਦੋਂ ਕਿ ਆਪਾਂ 12 ਮਤਲਬ ਪਲੱਸ 2 ਵਾਲੇ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਾਇੰਡ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਬੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦਾ ਮਾਇੰਡ, ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇੱਕ ਹੱਸਦਾ ਖੇਡਦਾ ਸਾਡਾ ਪੰਜਾਬ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ, ਹੁਣ ਚਲੋ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਹੋਈ ਹੈ, ਗੌਰਮੈਂਟ ਵੀ ਨਵੀਂ ਆਈ ਹੈਗੀ ਆ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸਿਸਟਮ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਾ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਗੱਲ ਸੋਚੀ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਜੀ, ਪਲੱਸ 2 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੱਚੇ ਜਾ ਤਾਂ ਰਹੇ ਨੇ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਬੜਾ ਰੁਝਾਨ ਹੈ ਇਹ ਕਿ ਪਲੱਸ 2 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਕਨੇਡਾ ਅਮੈਰੀਕਾ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਬਟ ਮੇਰੀ ਐਡਵਾਈਸ ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਜਾਣ, ਕਿਉਂਕਿ ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਕਰਦਿਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੇ ਸਾਰੇ ਸਕਿੱਲ ਡਿਵੈਲਪ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਐਂਡ ਉਹ ਸਕਿੱਲਸ ਨੂੰ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਜਦੋਂ ਪਲੱਸ 2 'ਚ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਓਵਰਆਲ ਲੈਵਲ ਹੈ ਜੋਬ ਦਾ ਜਾਂ ਸੋਸਾਇਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਹ ਇੰਨਾ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਹੋ ਕੇ ਜਾਣਗੇ, ਹਾਇਰ ਸਟੱਡੀ ਕਰਨਗੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਧੀਆ ਜੋਬ ਅਤੇ ਚੰਗਾ ਸਟੇਟਸ ਮਿਲੇਗਾ। ਸੋ ਮੇਰਾ ਪਲੱਸ 2 ਦੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੂੰ ਇਹ ਇੱਕ ਸਲਾਹ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਬਾਹਰ ਜਾਣ, ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਜਾਣਾ। ਸਰ, ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਸੁਬਹਾ ਆਉਂਦੇ ਹੋ, ਕੌਂਸਲ ਕਰਦੇ ਹੋ ਆਪਣੇ ਟੀਚਰਸ ਨੂੰ, ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਫੈਕਲਟੀ ਹੈਗੀ ਆ ਕਿ ਭਾਈ ਆਪਾਂ ਵਿੱਦਿਆ ਦਾ ਦਾਨ ਦੇਣਾ ਹੈਗਾ, ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਸਿੰਪਲਿਸਿਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜਨਾ ਹੈਗਾ ਔਰ ਅਗਰ ਆਪਾਂ ਜੋਬ ਨਾਲ ਜਸਟਿਸ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਤਰੱਕੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦਊਗਾ। ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਕਾਲਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਕੋਈ ਕਮੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੀ, ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਪ੍ਰੈਫਰ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਅਲੂਮਨੀ ਇੰਡੀ ਵੱਡੀ ਆ ਜਿਹੜੀ, ਇੰਨੀ ਖਰਬਾਪਤੀ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਵੀ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਨੇ ਅਲੂਮਨੀ ਦੇ ਇਸ 'ਤੇ, ਜਿਹੜੇ ਫੋਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਵੱਡਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਹੈਗਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ? ਹਾਂਜੀ, ਸਾਡਾ ਪੂਰਾ ਜਿਹੜਾ ਅਲੂਮਨਾਈ ਹੈ ਜਾਂ ਸਾਡਾ ਅਲੂਮਨਾਈ ਬੇਸ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ 1956 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਲੋਕ ਇੱਥੋਂ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਨਿਕਲ ਰਹੇ ਨੇ। ਸੋ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਬੜੇ ਕਾਮਯਾਬ ਨੇ ਉਹ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਫੈਕਲਟੀ ਹੈ, ਫੈਕਲਟੀ ਦਾ ਸਟੈਂਡਰਡ ਹੈ ਜਾਂ ਸਾਡੀ ਹੋਰ ਮੈਨ ਪਾਵਰ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹ ਬੜੀ ਕੁਆਲੀਫਾਈਡ ਹੈ, ਅਤੇ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਉਹ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਹਰ ਦਿਨ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਆਪਣੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਗਰੂਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕਾਲਜ ਦੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਸਟਾਫ ਦਾ, ਫੈਕਲਟੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਰੋਲ ਹੁੰਦਾ, ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਮਾਣ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੀ ਫੈਕਲਟੀ, ਸਾਡਾ ਸਟਾਫ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਪਾਸੇ ਪੂਰਾ ਧਿਆਨ ਦੇ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਉਹ ਹਰ ਜਿਹੜੀ ਨਵੀਂ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹੈ ਜਾਂ ਹਰ ਨਵੀਂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਉਹ ਬਾਖੂਬੀ ਦੇ ਰਿਹਾ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਆਸ ਹੈ ਵੀ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਸਟੂਡੈਂਟ ਸਾਰੇ ਨਿਕਲ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹ ਆਪਦੇ ਫੀਲਡਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋਣਗੇ। ਸਰ, ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ, ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਬਿਜ਼ੀ ਸੀਗੇ ਅੱਜ, ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਲੈਬ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਦਘਾਟਨ ਹੋਣਾ ਸੀ ਉਸ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਨੂੰ ਸਮਾਂ ਦੇਣ ਦੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਥੈਂਕ ਯੂ, ਥੈਂਕ ਯੂ। ਸਪੋਰਟਸ ਕੰਪਲੈਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀ ਐਨ ਈ ਕਾਲਜ ਦੀ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਨੰਬਰ ਆਫ ਟਰੋਫੀਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਇਸ ਕਾਲਜ ਦੇ ਦੁਆਰਾ, ਮਾਣ ਮੱਤਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਕਾਲਜ ਹੈਗਾ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੁ ਟਰੋਫੀਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ, ਔਰ ਮਤਲਬ ਰੱਖਣ ਦੀ ਵੀ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇੰਨੀ ਮਤਲਬ ਹੈ ਟਰੋਫੀਸ ਹੈ ਕਿ ਰੱਖਣ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਖੜ੍ਹੇ ਹਾਂ ਉਸ ਸਥਾਨ 'ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਆ ਕੇ ਬੱਚੇ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਕਿ ਵਰਲਡ ਕਲਾਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਮਸ਼ੀਨਰੀ ਜਿਹੜੀ ਇੱਥੇ ਇੰਸਟਾਲ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਜਿੰਮਾਂ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਵਧੀਆ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਜਿੰਮਾਂ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਮਹਿੰਗੇ ਮਹਿੰਗੇ ਜਿੰਮਾਂ ਜਾ ਕੇ ਆਪਾਂ ਪੈਸੇ ਖਰਚ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਮਸ਼ੀਨਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਇੱਥੇ ਹਰੇਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਬੜਾ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਡੁੱਲਾ ਗਰਾਊਂਡ, ਜਿੰਨੇ ਕੁ ਆਪਾਂ ਕ੍ਰਿਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਪੇਸ ਚਾਹੀਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਹ ਸਪੇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਗਰਾਊਂਡ ਹੈ ਸਾਡਾ। ਇਸ ਕਾਲਜ ਦੀ ਮਿੱਠੀ ਨਿੱਘੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਸਾਰੇ ਵਰਲਡ 'ਚ ਫੈਲ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਅਲੂਮਨੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ 1956 ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਜਦੋਂ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਉਦੋਂ ਤੋਂ ਹੀ ਉਹ ਆਪਣੇ ਕਾਲਜ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਪਿਆਰ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਅੱਜ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਸ ਕਾਲਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਲੈਬਸ ਨੂੰ ਦੁਆਰਾ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੋਰ ਹੀ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਆਏ ਹੋਏ ਸੀਗੇ। ਸਰ, ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ? ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ
साहब श्री गुरु नानक देव जी का धन्यवाद करदा कि जिन्हां दे नां ते ये जिहड़ी संस्था है 1956 तो जिहड़ी चल रही है 1926 ननकाणा साहब एजुकेशन कमेटी बनी सी श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी वालों तो पहला कॉलेज खालसा कॉलेज मुंबई च खोलिया गया सी। ते उस तो बाद जदों किन्ने कॉलेज स्कूल खुले पाकिस्तान बनन तो बाद 1953 च दोबारा ट्रस्ट जिहड़ा ननकाणा साहब एजुकेशन ट्रस्ट के रूप दे विच नूरी ऑर्गेनाइज किया गया दोबारा फिर इतने इंडियन ट्रस्ट एक्ट विच रजिस्टर्ड किया गया। श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी ने उन्हां दिनां च 10 लाख की कंट्रीब्यूशन की। तो गिल पिंड के जिहड़े निवासी सीगे बड़े विजनरी सूझवान उन्हां नूं हमेशा ही मैं सजदा करदा कि जिन्हां ने 88 एकड़ जगह ये अपने उन्हां बच्चों जिन्हां नूं असीं हैव नॉट्स कहने सोसायटी के पेंडू खेत्र के उन्हां बच्चों लई जिन्हां नूं कदी मौका नहीं सी मिलना इंजीनियरिंग करन दा उन्होंने लिए टैक्निकल एजुकेशन वास्ते अदारा जिहड़ा 1953 दे विच गुरु नानक पॉलीटैक्निक बनिया 1956 दे 8 अप्रैल 1956 नूं देश के राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने गुरु नानक इंजीनियरिंग कॉलेज का नींह पत्थर रखिया। उस तो लैके हुण तक असी 66वां स्थापना दिवस मना के हटे हाँ। एक नहीं तुसीं जदों गिणती करन लगो एक बहुत लंबी लिस्ट है कि किन्ने इंजीनियर्स देश नूं समाज नूं कौम नूं दित्ते गुरु नानक इंजीनियरिंग कॉलेज ने वो टेलेंट जिहड़ा हिडन टेलेंट सी जिहड़ा शायद अनएक्सप्लॉयटेड ही रह जांदा जे गुरु नानक इंजीनियरिंग कॉलेज ना हुंदा पेंडू बच्चों नूं वो जिहड़ा मौका दे के वो जिहड़ा हिडन टेलेंट सी उन्हां दा वो बाहर लियांदा। तो उन्होंने मेरे ख्याल जे असीं कोई दुनिया शायद ही कोई दुनिया का कोई जिहड़ा मेन कंट्री है होएगा जिहदे च कि गुरु नानक देव इंजीनियरिंग कॉलेज दे एलुमनाई नहीं बैठे देश का कोई इदारा हो नहीं होएगा जिदे गुरु नानक देव एलुमनी कॉलेज के बच्चे जोड़े इतों स्टूडेंट पढ़ के गए उन्होंने अपन सेवावान नहीं दतिया भावें वह आर्मी है भावें इंडियन एयरफोर्स है भावें वह बिजली बोर्ड तो भरया ही गुरु नानक इंजीनियरिंग कॉलेज के पास आउट्स नाल है होर जिन्हें भी अदारे हैं उन्होंने इन्हों की बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है। सानू बड़ी खुशी है कि 1968 बैच के जिन्होंने जो गोल्डन जुबली अपनी 2018 मनाई तो उन्होंने जिहड़ियां लैबोरेटरीज़ नूं अपडेशन करन दी जिम्मेवारी लई सी अज्ज उह प्रोजैक्ट पूरा होया उहदा इनागुरेशन कीता लगभग 50 लाख रुपया 1968 बैच के जिन्ने एलुमनाई है उन्होंने कंट्रीब्यूट करके अज्ज उह लैबोरेटरीज़ जिहड़ियां वर्ल्ड क्लास दियां जिहड़ियां लैबोरेटरीज़ बणियां ते इन्होंने अगों भी वायदा कीता कि असीं होर सारे अपने बैचिज़ नूं नाल जोड़ के लगभग 2-2.5 करोड़ का प्रोजैक्ट बना के जिन्या भी लैबोरेटरीज़ हैं साड़ियाँ लैब्स हैं इन्हों इन्नी अपडेशन कर देना कि देश के दे किसी भी इंजीनियरिंग कॉलेज के उस तरह दैब्स ना हो इन्होंने जोड़ा टारगेट अज 1968 बैच के साडे जोड़े सत्कारयोग कलसी साहब आए टोडी साहब बैठे हैं होर सारे सत्कारयोग उन्होंने सारे ने मैडम हरकीरत गरेवाल जोड़े प्रिंसीपल भी रहे इस कॉलेज के तो एलुमनाई एसोसीएशन जी सा जी एन ई है जैनकोनियंस जिन्हों कहने उन्होंने प्रेजिडेंट भी है इन सारे की जी यत्ना के नाल ये असी सोचा जोड़ा 2-2.5 करोड़ का प्रोजैक्ट इन्होंने अगों अनाउंस किया मैं समझा भी पूरा करने के सतगुर सच्चे पातशाह गुरु नानक देव जी की मेहर रहेगी क्योंकि मैं हमेशा कहना कि गुरु नानक देव जी का कॉलेज है तो इतने भाई लालो के बच्चे पढ़ते हैं तो भाई लालो ही पढ़ाते हैं इतने तो ये जड़ा उन्हां बच्चों लिए कॉलेज बनया क्योंकि इतने कोई ना किसी का कोई निजी मुफाद है ना कोई कोई जिन्हों मैं कहां भी फाइनैंशियल इंट्रस्ट है किसी का ना ही कोई कमर्शियल इंट्रस्ट है ये प्योर जी है जी चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन है जिदा एक ही ड्यूटी है कि असी अपने जिहड़ी कौम साडी आने वाला जिहड़ा भविख है उहदे चों असी वधिया बच्चे जिहड़े टैलेंटड बच्चे कढ के उहनां नूं असी देश दे लई कौम दे लई तैयार करिए। एक बार फिर मैं 1968 बैच के सारे ही एलुमनाई दा जिहड़े इत्थे आए उन्हां नूं जी आए भी कहिंदा उन्हां दा धन्नवाद भी करदा कि इन्नी 55 साल 54 साल हो गए उन्होंने इतों पास आउट करके गए नूं ते 4 साल पहला इत्थे पढ़े भी लगभग 58 साल का जिहड़ा एसोसीएशन है इस कॉलेज के नाल उन्होंने अज भी रिवाइव की है तो वो मैं एक बार उन्हों का धन्यवाद भी करदा उम्मीद करांगा कि इस तरह ही वो इस ही जोश के जज्बे के नाल अगे कॉलेज की सेवा करते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की। मैं सब तो पहला तो यह कहंगा कि जिवें गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज ने कहा अमृत छकाण लग्या कि इन्हीं की कृपा के सजे हम है। मैं ये कहंगा कि साढ़े बैचमेट जड़े है जो साड़ा जीवन बढ़िया वो इस कॉलेज की ही देन है।
इस कॉलेज की कृपा के नाल ही असी सजे, असी पढ़े और असी अगे कैरियर बनाया और अपने परिवारों नूं पालिया। साडे वास्ते ये बहुत वड्डी देन है इस कॉलेज की। जे ये कॉलेज ना हुंदा ते साडे विचों कई बैचमेट जिहड़े है वह हो सकता कि इंजीनियरिंग ना कर पाते। और ये कॉलेज जदों असी ज्वाइन किया 64 दे विच उदों इहदी रैपूटेशन वन ऑफ द बेस्ट कॉलेज ऑफ इंडिया सी प्राइवेट कॉलेज दे विच। और जो असी इत्थे सिखिया और जो साडे प्रोफेसर साहबान उस वेले सानू पढ़ांदे सीगे, प्रोफेसर गरेवाल, प्रोफेसर अरनेजा, प्रोफेसर हरी सिंह इलैक्ट्रिकल दे, वो काबिले तारीफ प्रोफेसर सन जिहड़े बाद विच प्रिंसीपल भी बने इस कॉलेज दे विच। और उन्हां दी कॉन्ट्रीब्यूशन जो सानू मिली उस वेले है उस दे वास्ते असी जिन्ना भी धन्नवाद करिए उन्ना ही घट है। तो जिवें हुणे तुहानू दस्सिया गया कि साडे बैच ने मिल के करीबन 50 लाख की कॉन्ट्रीब्यूशन की, मैं कहाँगा कि ये कॉन्ट्रीब्यूशन साडे बैच की कुछ भी नहीं इन फ्रंट ऑफ जो सानू इस कॉलेज ने दिता। और साडी सारे की रिस्पोंसिबिलिटी बनती है कि असी जो भी इस कॉलेज में होर कॉन्ट्रीब्यूट कर सकते हैं डायरैक्टली या इनडायरैक्टली सानू करना चाहिए है। और अज सानू कॉलेज के प्रिंसीपल और मैनेजमेंट ने इनवाइट किया सीगा ये कहने वास्ते कि असी तुहाडा धन्नवाद करते हैं 50 लाख का। मैं कहाँगा नहीं, असी कॉलेज का धन्नवाद करते हैं कि तुसी सानू इस काबिल बनाया कि अज असी कुछ करन जोगे होए। सो इन शब्दों के नाल मैं एक बार फिर कॉलेज का धन्नवाद कराँगा और जो भी साढ़े को बन पाएगा असी अगे वास्ते भी करने वास्ते तत्पर तैयार हैं। जदों मैं इस कॉलेज चो पास आउट किया सी उस तो बाद मेरी पहली अपॉइंटमेंट हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स दे विच हुई सी जिहड़ी कि इंडिया दी एविएशन इंडस्ट्री है। और उस कंपनी दे विच करीबन 13 साल काम करन तो बाद एयरक्राफ्ट, एयर इंजन, मिसाइल्स वगैरह दा प्रोडक्शन दा एक्सपीरियंस गेन करन तो बाद मैं अशोक लेलैंड जिहड़ी हिंदुस्तान दी सैकेंड लार्जेस्ट ऑटोमोबाइल कंपनी है कमर्शियल सैक्टर दे कमर्शियल व्हीकल सैक्टर दे विच वो ज्वाइन की। और उस तो बाद 1985 दे विच जदों पंजाब दे विच स्वराज माजदा लिमिटेड खुली जिहड़ी जैपनीज़ ऑटोमोबाइल कंपनी है, मैं इत्थे आया एज ए सीनियर मैनेजर और हौली हौली मैं राइज करता इस कंपनी का एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बनया है। और मैनू बड़ी खुशी है कि मैं जो भी नॉलेज गेन किया सी और जो भी इंजीनियरिंग दे कॉलेज तो नॉलेज गेन किया सी उस दे नाल मैं स्वराज माजदा विच करीबन 30 साल प्लस काम कर पाया और मेरा टोटल एक्सपीरियंस जिहड़ा इंडस्ट्री दे विच है वह करीबन 50 साल का है। थैंक यू। देखो असी बड़े छोटे छोटे पिंडां च उठ के कॉलेज आए, कॉलेज ने सानू डिग्रियां दित्तियां, असी महकमिआं च जाके मैं एज ए एस डी ओ डिजाइन ज्वाइन किया। मैं फिर उस तो बाद मैं अप टू द लैवल ऑफ चीफ इंजीनियर फ्रॉम द वर्सफाई डिपार्टमेंट से होया रिटायर हुए। ये सानू तां ही हो सकिया जे साडे ते वाहिगुरू ने कृपा की, सानू कॉलेज सी तां इत्थे सानू एडमिशन मिल गई, बाकी तो मिली नहीं सी, बाकी कितने मिलती नहीं सी क्वेश्चन। उस करके सानू इत्थे असी सोचते हैं भी साडा एक कॉलेज उस टाइम तो इन्ना उच्चा लैवल पर सी, यह हुण भी उस लैवल पर जाए। साडी ये सोच सी भी असी तां करके असी सोचते सारे सलाह की भी असी नू किद्दां इहनू वधा सकते उपर किद्दां उठा सकते हैं। वह सोच करके असी यही ता ही हुण ये पहला किते पैसे इकट्ठे करके असी की तो हूँ असी अगे तो भी सोच रहे हैं भी होर कहने किन्ने असी कर सकते हैं, किन्नी मदद कर की कर सकते हैं, तो होर असी साडे वालों जो मदद असी कर सकते हैं असी करन हुण भी तैयार है। असी सिर्फ ये है भी असं अपने कॉलेज में उपर देखना चाहते हैं। असल च ये साडे सारी सोसायटी के बीच ही गिरावट आ गई है। साडा जिहड़ा करैक्टर सी पहला जिहड़े संस्कार सी वो साडे है नहीं अजकल। अगे स्कूलों च तुकां लिखिया होंदिया सी, असीं दसदे सी बच्चों आ करना आ नहीं करना आ करना, हुण कुछ नहीं दसदा कोई, इस करके वो संस्कार नहीं आ रहे। अच्छा बच्चे हुण माँ बाप भी इतने नौकरी नहीं मिलती जी, इन बाहर भेज दो जी, भी जी उन्ने पैसे ला के तुम 60 लाख रुपया ला के बाहर भेजते हैं, उत्थे कम करा दो, कोई कुछ कर दो, बच्चे कम करके राजी नहीं कोई अपने। ये एक घाट आ गई साढ़े च भी एक बच्चों नूं असीं पलोसते ज़्यादा अजकल माँ बाप, एक एक दो दो बच्चे हैं, अगे पाँच पाँच छे छे होंदे सी पढ़ी जाते, जो पढ़ गया नहीं तो मेरा दूजा रह गया रह गया। हुण असीं ज़्यादा उन्हूं स्पून फीडिंग करते हैं,
ਇਹ ਸਪੂਨ ਫੀਡਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਖਰਾਬ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮਾਰਕੀਟ 'ਚ ਬਾਹਰ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਦਿਉ, ਉਹਨੂੰ ਕਰਨ ਦਿਉ, ਉਹਨੂੰ ਡਿੱਗਣ ਦਿਉ, ਉਹਨੂੰ ਉੱਠਣ ਦਿਉ, ਜੇ ਡਿੱਗੇਗਾ ਉੱਠੇਗਾ ਤਾਂ ਹੀ ਸਿੱਖੇਗਾ ਉਹ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਪੈਦਾ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਕਾਬਲ ਹੋ ਕੁਛ ਕਰਨ ਦੇ। ਜੋ ਕੰਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਗੇ, ਪੜ੍ਹਨਗੇ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਸਪੂਨ ਫੀਡਿੰਗ ਕਰੀ ਜਾਓਗੇ, ਉਹ ਅੱਗੇ ਵੱਧ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਜੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ ਕਰਦੇ ਆ ਬੱਚੇ, ਜੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨ, ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰੋਲ ਹੈ ਇੱਥੇ। ਜੇ ਬੱਚੇ ਪੂਰੇ ਮਿਹਨਤ ਨਾਲ ਕਰਨ ਵੀ, ਹਾਂ ਹੁਣ ਤਾਂ ਨੌਕਰੀ ਦਾ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਵੀ ਨੌਕਰੀ ਜੀ ਮਿਲਦੀ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜੇ ਟੋਪ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ। ਉਹ ਸਾਡਾ ਉਹ ਹੁਣ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਜੀ। ਇਹ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਜੀ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ, ਪੁਰਾਣਿਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ, ਅਤੇ ਕਦੀ ਸੋਚਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਸ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਅਸੀਂ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਅਨਪੜ੍ਹ ਮਾਂ ਬਾਪ ਦੇ ਬੱਚੇ ਉੱਠ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਕਾਲਜਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਐਡੀ ਵੱਡੀਆਂ ਕੁਆਲੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਲਈ ਔਰ ਸੁਸਾਇਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਕੰਟਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸੀ ਆਪਣੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਉਹ ਕੀਤੀ। ਮੈਂ ਹੁਣ ਤਾਂ ਰਿਟਾਇਰਮੈਂਟ ਹੋ ਗਈ ਆ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ PWD BNR ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ ਨੌਕਰੀ, ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋਇਆ। ਜਿਹੜੇ ਫੋਰ ਲੇਨਿੰਗ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਸ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ ਆ, ਜਲੰਧਰ ਤੋਂ ਲੁਧਿਆਣਾ, ਲੁਧਿਆਣਾ ਤੋਂ ਰਾਜਪੁਰਾ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਜਿਹੜੇ ਸੀ ਉਹ ਮੇਰੇ ਬਣਾਏ ਸੀ, ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਆ ਵੀ ਅੱਜ ਸਾਰੇ ਪੁਰਾਣੇ ਦੋਸਤ ਵੀ ਮਿਲੇ, ਅਤੇ ਉਸ ਕਾਲਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਆਉਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਕਾਲਜ ਦੀ ਬਦੌਲਤ ਅਸੀਂ ਸੁਸਾਇਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋਣ ਜੋਗੇ ਹੋਏ।